ये कैन डू जनरेशन है। भाई साहब क्या लगता है, मोदी जी आपके मुताबिक विश्व गुरु है महंगाई मैन है? विश्व गुरु हैं जी मोदी जी। मोदी जी की टक्कर कौन ले सकता है? ये तो महंगाई तो सब ऊपर वाले की मेहरबानी है, प्रकृति की देन है। क्या बोला तूने? महंगाई तो सब ऊपर वाले की मेहरबानी है, प्रकृति की देन है। ये कैन डू जनरेशन है। आपको क्या लगता है, मोदी जी विश्व गुरु है महंगाई मैन है? बहुत अच्छा है मोदी। अच्छा बीजेपी जय हिंद, जय भारत। रुको जरा, सबर करो। अच्छा, मोदी जी बहुत अच्छे नेता है हमारे हिसाब से। सबसे घटिया मोदी, है? सबसे घटिया। लवड़े न भोजन। भाई साहब कह रहे हैं विश्व गुरु बन गए हैं। विश्व गुरु कहेगा, विश्व गुरु कहेगा, विश्व गुरु ही रह जाएगा वो। कह रहे भारत को पहचान दिला दी दुनिया में। क्या दिला दी पहचान? पहले पहचान नहीं थी भारत की, भारत था ही नहीं।